अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल एंड फेसबुक पेज। आज की हमारी वीडियो ब्रिटानिल सिरप के मुतल्लिक है। आज हम जानेंगे इस सिरप के फ़ायदे, कॉन्ट्रा इंडिकेशन और साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में हम बात करेंगे। इसमें जो कंपोजिशन शामिल है वो है टर्ब्यूटालाइन सल्फेट। 60 ml का ये सिरप होता है। ये सिरप की सूरत में और टैबलेट में दस्तयाब होता है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। आप जानते हैं इस सिरप के यूजेस और बेनिफिट्स। इस सिरप को ख़ास तौर पर फेफड़ों के मसाइल के लिए इस्तेमाल किया जाता है और सांस की तकलीफ़ के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। मतलब सांस लेने में मुश्किल हो उसके लिए, और इसके अलावा अस्थमा मतलब दमा की सूरत में इसका इस्तेमाल किया जाता है। व्यूअर्स, दमा के मरीज़ों के लिए इंतहाई फ़ायदेमंद सिरप है क्योंकि ये सांस लेने में आसानी पैदा करता है। और ये सिरप ब्रोंकोडिलेटर्स है जो फेफड़ों में हवा की नालियों को साफ़ करने में मदद करता है, जिसमें सांस लेने में आसानी होती है। और इसके अलावा क्रोनिक ब्रोंकाइटिस के लिए इस सिरप का इस्तेमाल किया जाता है। ब्रोंकाइटिस की सूरत में सांस लेने वाली नालियों की सोजिश है। ये सोजिश बहुत ज़्यादा बलगम की पैदावार और बहुत सी तब्दीलियों का सबब बनता है। ब्रोंकाइटिस की मुख्तलिफ इकसाम है, लेकिन सबसे ज़्यादा और आम शदीद सूरत क्रोनिक ब्रोंकाइटिस। इसके अलावा एम्फाइसीमा की सूरत में ब्रिटानिल सिरप का इस्तेमाल किया जाता है। एम्फाइसीमा सांस की बीमारी है। व्यूअर्स, एम्फाइसीमा फेफड़ों की एक हालत है जो सांस में मुश्किल का सबब बनती है। एम्फाइसीमा मुब्तला लोगों में फेफड़ों में हवा की थैलियों को नुकसान पहुंचाता है और वक्त गुजरने के साथ साथ हवा के थैलियों की अंदरूनी दीवारें कमज़ोर और फट जाती हैं। तो इस हालत मतलब बीमारी के लिए ब्रिटानिल सिरप इस्तेमाल करवाया जाता है। और इसके अलावा क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीज़ में भी इस सिरप का इस्तेमाल किया जाता है। ये एक दमाई सोजिश वाली फेफड़ों की बीमारी है जो फेफड़ों से हवा के बहाव में रुकावट का सबब बनती है और ऐसी कंडीशन में सांस लेने में मुश्किल, खांसी, बलगम और सीने में गड़गड़ाहट का आवाज़ आना शामिल है। और इसके अलावा शदीद खांसी में ब्रिटानिल सिरप का इस्तेमाल किया जाता है। अगर किसी और सिरप से आपकी खांसी ठीक नहीं होती तो इस सिरप का इस्तेमाल करें, फौरी आराम मिल जाएगा। तो ये थे इस सिरप के इस्तेमालात और फ़ायदे। अब बात करते हैं इसको इस्तेमाल कैसे करना है, मतलब डोजेज की। बड़ी उम्र के लोग 2 से 3 चाय के चम्मच इस्तेमाल करें दिन में एक दफ़ा, और 2 साल से कम उम्र बच्चों में आधा चम्मच इस्तेमाल करवाएं और 2 से 5 साल के बच्चे आधे से 1 चम्मच इस्तेमाल करें। 6 साल से ज़्यादा के बच्चे इसे 1.5 चाय का चम्मच इस्तेमाल दिन में 1 मरतबा करें। तो ये थी इस सिरप की डोजेज, यूजेस, बेनिफिट्स। एक बात याद रखनी है आपने, इसके इस्तेमाल से पहले अपने करीबी डॉक्टर से मशवरा ज़रूर कर लें। इसके जो साइड इफ़ेक्ट्स हैं वो हैं ये कि इस सिरप के इस्तेमाल करने से सर में दर्द, चक्कर आना, उल्टी का होना और मतली हो सकती है। ये थे इसके कॉमन साइड इफ़ेक्ट्स। इसी के साथ हमारी वीडियो का एंड होता है। तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक आसानी पहुंच सके। शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।